चैत्र नवरात्रि के नौवीं तिथि को रामनवमी का महापर्व मनाया जाता है। इस दिन त्रेता युग में अभिजीत मुहूर्त में प्रभु श्री राम का जन्म हुआ था। इस बार रामनवमी का पर्व 17 अप्रैल को मनाया जाएगा। रामनवमी पर इस बार ग्रहों का कई अद्भुत संयोग भी बन रहा है। यह संयोग बिल्कुल वैसा है जैसा प्रभु श्री राम के जन्म के समय त्रेता युग में था। आइए जानते हैं इसके बारे में काशी के ज्योतिषाचार्य से। रामनवमी पर जो त्रेता युग में बना था उसी तरह का कुछ योग बनने जा रहा है। जैसा कि गोस्वामी जी ने संकेत किया है कि जोग लगन ग्रह बार तिथि सकल भय अनुकूल, यानी कि जोग लगन ग्रह और बार सभी अनुकूल हो गए और नवमी तिथि मधुमास पुनीता शुक्ल पक्ष अभिजित हरिप्रीता और मध्य दिवस अति शीत न घामा पावन काल लोक विश्राम। तो भगवान का जन्म जो है चैत्र मास के नवमी तिथि में शुक्ल पक्ष में अभिजिन मुहूर्त में भगवान का जन्म हुआ है। तो वही योग जो है इस बार भी बन रहा है। भगवान का जन्म कर्क लग्न में हुआ था, चंद्रमा कर्क राशि पर था, तो इस बार भी चंद्रमा कर्क राशि पर होगा, कर्क लग्न में भगवान का जन्म होगा। दूसरी बात, भगवान का जब जन्म हुआ था तो सूर्य अपने उच्च में था, इस बार भी सूर्य जो है अपने उच्च राशि में मेष राशि में बृहस्पति के साथ दशम स्थान पर विराजमान होगा। और दूसरी बात है कि इस बार जो है शुक्र भी उच्च का है, शनि मूल त्रिकोण राशि का है, तो इस समय सूर्य हो गए, शुक्र हो गया दो और सूर्य तीन और चंद्रमा, ये चार ग्रह जो है कुछ स्वग्रही हैं, कुछ मूल त्रिकोण के हैं और कुछ उच्च के हैं। यह जैसे चंद्रमा स्वग्रही है, शनि मूल त्रिकोण का है, सूर्य और शुक्र दो ग्रह उच्च के हैं, ये अपने आप में एक प्रशस्त योग बन रहा है जो त्रेता युग में बना था उसी से मिलता जुलता यह योग इस बार भी परम सौभाग्य है कि ऐसा योग हमको देखने को मिल रहा है। चूँकि सूर्य के साथ बृहस्पति का संयोजन यह भी बहुत अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर ब्रह्मा और विष्णु दोनों साथ में हैं। यह एक तरह से कहा जाए कि भगवान विष्णु के ही नाभि कमल में भगवान ब्रह्मा का वास है और यहाँ ब्रह्मा और विष्णु के दोनों के साथ होने के वजह से नारायण कुछ नए प्रकार का सृजन इस बार जरूर करेंगे और पूरे विश्व को भारत को भी देखने को मिलेगा और एक अच्छा सृजन होगा। ब्रह्मा स्वयं बृहस्पति के रूप में बैठ करके कोई नया सृजन करेंगे जिससे हम लोगों का कल्याण होगा। जय विष्णु, जय विष्णु।